बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी। क्या हाल है? ठीक ठाक हो? उम्मीद करते हैं सारे भैन भरा ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक सब नूं खुश रखन, आबाद रखन, आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। इस दुआ के नाल करते हैं असीं अज दा व्लॉग शुरू। ते मैं हाँ यतीम लड़की, मैं कर रही हाँ अज दा व्लॉग शुरू इस उम्मीद दे नाल कि अज मेरे भैन भरा मैनूं सपोर्ट करनगे, मेरे व्यूज़ वधना शुरू हो जाएंगे ते मेरे घर दे हालात भी बेहतर हो जाएंगे कि तुहाडी भैन तुहाडी धी मैं जो भी तुहाडी भैन भी लगनी है, तुहाडी धी भी लगनी है। ठीक है, तुहाडी सपोर्ट चाहिदी है बहुत ज़्यादा मैनूं। अज तुहाडी भैन ते तुहाडी धी इस उम्मीद नाल जिहड़ा अपना अज दा मॉर्निंग दा व्लॉग शुरू कर रही है कि अज मेरे भैन भरा मैनूं सपोर्ट करनगे, मेरी व्यूज़ वधना शुरू होंगे डेली बेस पे। माशाअल्लाह जितने मेरे सबसक्राइबर हो चुके हैं उतने मेरे व्यूज़ भी आवन लग जाए तो मैनूं हो जाएगी बहुत ज़्यादा सपोर्ट, तो मेरी हो जाएगी अर्निंग शुरू इंशाअल्लाह। तुहाडे सारे भैन भरावां दा साथ होना चाहिए तो इंशाअल्लाह मैनूं उम्मीद है मेरे सारे भैन भरा मेरा लाजमी साथ देणगे। जितने ने मेरा चैनल सबसक्राइब किया है वो सारे भैन भरा मेरा साथ दिओ, बहुत शुक्रिया। तो जेडे नवे आ रहे हैं भैन भरा वो भी मेरा साथ दिओ, मेहरबानी, बहुत शुक्रिया तुहाडा, ताकि मेरे व्यूज़ वधन, मेरी अर्निंग शुरू होवे। मैं एक यतीम लड़की हाँ, अपनी यतीम लड़की हुण मैं तुहानूं दस्सिया है कल भी अज भी दसदी हाँ। मेरे माँ बाप नहीं है, ना ही मेरा भैन भरा है, मैं इक्को इक अपने माँ बाप की। ठीक है, तो मेरी शादी हुई मेरे हसबैंड के नाल। ठीक है, उन्हों के हालात माशाअल्लाह बहुत अच्छे सी जिस टाइम शादी हुई। बाद में उन्होंने कोलों सब कुछ वापस लै लिया गया क्योंकि उन्होंने मेरे नाल गरीब कुड़ी नाल शादी की सी इस वास्ते। तो हुण साडे हालात तुहाडे सामने ही है, जो भी है तुसीं करो मैनूं सपोर्ट, असीं जावीए अगे तो साडी होवे अर्निंग शुरू इंशाअल्लाह जी। तो साडे भी हालात बेहतर। हुण मेरा भी जिहड़ा हस्ता हालत घर है देख रहे हो तुसीं, ਇਹ ਕਿਸੇ ਦੇ फट्टे नहीं सामने ਜਿਹੜਾ मस्जिद वाली साइड ਤੇ ਜਿਹੜੀ हवेली है ना ਉੱਥੇ ਕੰਮ ਲੱਗੇ मिस्त्री, ਉਹ ਸਾਡੇ ਘਰ फट्टे रखवा के गए सी। मैं कि चलो कोई नहीं, फट्टे ही रखने ना कि कोई होर शै, वो रख के तो चले गए। आ जाओगे तो अज लै जाओगे जी क्योंकि उत्थे हो रही है दीवार तो लगना है दरवाज़ा। हुण ये तुहाडी यतीम भैन इस उम्मीद नाल अज दा व्लॉग शुरू कर रही है कि इंशाअल्लाह अज दा व्लॉग तुहाडा तुसीं जिहड़ा ना मेरा सुपर हिट करोगे, उस तो बाद डेली बेस ते तुसीं मैनूं सपोर्ट करिया करोगे, है ना। बिल्कुल, क्योंकि तुहाडी धी भैन बहुत मजबूर है, बहुत मजबूर। कल मैं रो के वीडियो चाढ़ी क्योंकि मेरे दिल का जो हालात सी मैं उस हालत च तुहानूं दस्सिया अपना सारा कुछ। मैं उम्मीद करती तुसीं सारे भैन भरा मैनूं बहुत सपोर्ट करोगे ताकि दोबारा रोना ना पवे मैनूं।
नहीं खांसी चलो बसा बहा के दिया बहा के तो बनया पे मैं भी पीता है दिया बहा गर्म करके दियो चा मेरे छोने को खांसी लग गई है जाए खांसी दफ़ा हो जा पला फिर आ गई देखो जी बदल अज फिर बन गया है अल्लाह पाक खैर करन जी खैर तो रहमत लैके आवन हबस बनी है गर्मी है बहुत सख्त बहुत ही ज़्यादा बदल जो है ना तैयार हो गया है तो मैं अपनी जरा छत पे खड़ाई सी मैं को इट्टा वट्टे हैंड तो पासे करिए क्योंकि छत ना चोवे छत जी ना वो ऐसी जी बारिश हुई है तो चौन लग गई थी इस छत का तो बहुत कम होने वाला जी हली तो बहुत चीज़ां जी सीधियां करने वाली और देखो जी बच्चे खेल रहे हैं हवेली दे विच तो सब्ज़ा कितना प्यारा है चलो बहुत ज़्यादा पसंद है